श्री स्वामीनारायण। स्वागत है आपका इस दिव्य महातीर्थ में। मैं युग सदियों से मैं कई तीर्थों के दर्शन करते आ रहा हूँ, पर आज भरतखंड के अधिपति राजाधिराज भगवान श्री नर नारायण के महातीर्थ की गाथा सुनाने का जो अवसर मुझे मिला है, जिससे मैं अपने आप को भाग्यशाली समझता हूँ। मेरे ही दिल के आनंद काल में मैंने न जाने कितने हिंसा को देखा, अधर्म के शासन को देखा, अंधविश्वास में डूबता जा रहा भारत देखा। ऐसे भयानक मंजर को देख मुझे अत्यंत पीड़ा हुई और मैं भी प्रभु की शरण में गया। तब धरती पर हो रहे इस अधर्म के विनाश हेतु अयोध्या के छपैया में सर्वावतारी पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री स्वामीनारायण अवतरित हुए। मेरे ही साथ साथ लाखों लोगों के उद्धार हेतु
सनातन धर्म प्रवर्तित हो रहा है, जिसमें स्वामीनारायण संप्रदाय का यह सर्वोच्च तीर्थ भुज मंदिर का योगदान भी अमूल्य रहा है। आज इस मंदिर के माध्यम से लाखों करोड़ों लोग सत्संग एवं संस्कार से अपने जीवन को उत्कृष्ट बना रहे हैं। एक महान उद्देश्य के साथ इसी धरा पर सत्संग के बीज बोने वाले वे महापुरुष थे उद्धवावतार सदगुरु श्री रामानंद सिंह। भगवान श्री हरि ने जिन्हें अपने गुरु के स्थान पर विराट किया हो, वैसे विरल व्यक्तित्व ने इस धरा को अपने परिश्रम से, त्याग से, वैराग्य से और श्री हरि के प्रति अपनी निष्ठा के बल से सींचा है। जहाँ एक तरफ भारत की धरा पर अधर्म और अंधविश्वास ने अपना साम्राज्य बसाया था,